एक आवाज़ जो आपके इर्द गिर्द सब सुनते हैं सिवाय आपके। क्या मालूम है वो आवाज़ कौन सी है? 1 मिनट के लिए सोचिए। चलिए मैं आपको बताता हूँ। वो आवाज़ है आपके खुद के द्वारा प्रोड्यूस किया हुआ खर्राटे की आवाज़ जो आप नींद में करते हैं। क्या आपको मालूम है कि इसका वजह क्या है कि आप खुद के खर्राटे को नहीं सुन पाते? इसके मेनली 2 रीज़न हैं, 2 वजह हैं। पहला वजह ये है कि हमारे कान का जो मैकेनिज़्म है वो आउटसाइड साउंड को डिटेक्ट करने के लिए बना हुआ है नेचुरली, जबकि खर्राटे की आवाज़ हमारे इंटरनल बॉडी से प्रोड्यूस होता है जिसको डिटेक्ट करने में हमारे कान विफल रहता है। और दूसरा एक सपोर्टिव रीज़न ये रहता है कि जब इंसान नींद में होता है वो कम्प्लीटली रिलैक्स्ड होता है, उसका बॉडी बिल्कुल रिलैक्स्ड होता है, यहाँ तक कि नाक, कान, आँख ये सब रिलैक्स्ड होते हैं, जिसकी वजह से कान को आवाज़ डिटेक्ट करने में बहुत ज़्यादा आसान नहीं होता। यही रीज़न है कि हम खुद के खर्राटे को नहीं सुन पाते। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।